पापा ने आज मुझे सुबह सुबह काम पर लगा दिया। पापा ने बोला जितने भी पुराने पुराने अगोले हैं उनको बाहर निकाल दे, और मैंने एक एक करके सारे अगोले को बाहर निकाल दिया। दोस्तों ये अगोले बहुत ही पुराने हो चुके हैं। इन अगोलों में बहुत ही ज्यादा महक हो चुकी है। मम्मी और मैं मिलकर इन अगोले को छाट देते हैं। छाटने का मतलब होता है कि बेकार बेकार एक तरफ और साफ साफ एक तरफ। ये देखो दोस्तों हमारे अगोलों में इतने सारे गन्ने सपा निकल चुके हैं और पापा कर रहे हैं रामकली की चीचड़ी सपा। मनीषा ने तोड़े हैं आज आलू के बहुत सारे चिप्स। मुझे जाना था इमरजेंसी में दुकान पर, तो मैं अपनी साइकिल को बाहर निकाल लेता हूँ। मैं देखता हूँ मेरी साइकिल तो पूरी की पूरी खराब हो चुकी है, इसलिए मैं साइकिल को वापस खड़ी कर देता हूँ। साइकिल खड़ी करने के बाद मैं दुकान पर पैदल पैदल ही चला जाता हूँ।